हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल पोस्ट कार्ड। मेरा नाम है राजेश पवार और आज मैं ऐसी न्यूज लेके आया हूं जो खासकर गेमर्स के लिए बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है और जो गेमिंग के शौकीन हैं उसके लिए तीन चीजें बहुत जल्दी लॉन्च होने वाली है। एचपी ने अनाउंस कर दिया है और मैं बता दूं कि जिनका बजट अच्छा खासा है और जो गेमिंग के शौकीन है तो ये वीडियो उनके लिए है और ये पूरा देखना, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूं तीन ऐसी चीज़ों के बारे में जो गेमिंग के लिए बहुत खास मानी जाती है। उसके अलावा मैं बता दूं कि इन तीनों चीज़ों का मिलाकर जो बजट है वो है 32,000 रुपए। तो 32,000 में ये तीन चीज कौन कौन सी है। और इसके अलावा मैं बता दूं कि एचपी ने गेमिंग वर्ल्ड में जो एक नई सीरीज निकाली थी काफी टाइम पहले, एचपी ओमन सीरीज। तो ओमन सीरीज में बहुत सारे प्रोडक्ट्स इन्होंने लॉन्च किए हैं गेमिंग वर्ल्ड में। अपना एक वर्चस्व बनाने के लिए इन्होंने काफी ट्राई किए हैं, काफी सारी एसेसरीज लॉन्च कर चुके हैं और काफी इनको सक्सेस भी मिली है। सो गाइज, तीन ऐसी चीजें इन्होंने अनाउंस कर दी है जिनके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। सो गाइज, वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल पे नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा हर नया वीडियो आपको मिलता रहे। सो गाइज, गेमिंग एक्सपीरियंस को बहुत अच्छा करने के लिए, लैग फ्री या लो लेटेंसी को काफी कम करने के लिए एचपी ने तीन नए प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं, जिसमें से एक है हेडसेट, एक है माउस और एक है कीबोर्ड। तो तीनों ही इन्होंने अनाउंस किए हैं, इंडिया में लॉन्च होने वाले हैं बहुत जल्दी। सो उन्हीं के स्पेसिफिकेशंस, उनके फीचर्स और प्राइस के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एचपी ओमन सीरीज का हेडसेट, जो काफी अट्रैक्टिव है, जिसकी बैटरी लाइफ काफी अच्छी है, वेब चार्जिंग उसमें ऑप्शन दिया गया है। तो सारी की सारी बातें हम करने वाले हैं। सो गाइज, जो हेडसेट है वो है एचपी ओमन फ्रीक्वेंसी वायरलेस हेडसेट है। एचपी ओमन के वायरलेस हेडसेट की इस सीरीज में या इस हेडसेट में वेब टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है ताकि आप लेग फ्री गेमिंग कर सके, आपको लो से लो लेटेंसी मिले, ताकि आपको कोई भी लेग देखने को नहीं मिले। सो गाइस, इसके अलावा बता दूं कि इसमें 7.1 सराउंड साउंड एंड सी मीडिया टेक्नोलॉजी यूज की गई है, जिससे ओवरऑल आपको जो ऑडियो एक्सपीरियंस है वो 360 डिग्री तक का यू फील कर सकते हैं आप। जैसा कि मैं यूं बताऊं तो एक कमरे में बहुत सारे स्पीकर्स यदि रख दिए जाए और एक साथ उसमें यदि आप एक ऑडियो स्टार्ट करें, सॉन्ग स्टार्ट करें, तो जो फील आपको वहां आने वाला है वैसा ही फील एचपी ओमन सीरीज के इस फ्रीक्वेंसी वायरलेस हेडसेट में मिलने वाला है। इसके अलावा बता दूं कि एचपी ओमन कमांड सेंटर के थ्रू आप अलग अलग फ्रीक्वेंसी इसमें सेट कर सकते हैं, इक्विलाइजर को सेट कर सकते हैं। बैटरी की बात करें तो कंपनी ने क्लेम किया है कि इसकी जो बैटरी है 30 घंटे लगातार नॉन स्टॉप आपको सर्विस देने वाला है। और इसके अलावा मैं बता दूं इसमें
जो चार्जिंग ऑप्शन है वो टाइप सी का यूएसबी पोर्ट दिया गया है जो फास्ट चार्जिंग का आपको ऑप्शन दे देता है। इसके अलावा मैं बता दूं कि इसमें नॉइस कैंसिलिंग का भी फीचर इंक्लूड किया गया है। इसके अलावा जो फीचर्स है, ईयर पैड्स को आप रिमूव कर सकते हैं, जो ईयर कप्स है उनको आप रोटेट कर सकते हैं, और इसी के साथ आप इस हेडसेट को मैक, आईएसओ, पीसी, PS4, PS4 प्रो, Xbox One, Xbox One X के साथ आराम से कनेक्ट कर सकते हैं। तो इतने सारे फीचर्स इस HP ओमन फ्रीक्वेंसी वायरलेस हेडसेट में है, तो ये चीज काफी अमेजिंग होने वाली है। तो वेट करते हैं हम इसके लॉन्चिंग का। सो गाइज, अब मैं बात कर लेता हूं इसके प्राइस की। तो एस्टिमेट प्राइस मैं आपको बता देता हूं कि $169.99 के आसपास इसकी प्राइस ऑलरेडी रखी गई है, या फिर मैं यूं कहूं इंडियन करेंसी की बात करूं तो इसकी जो प्राइस है वो 12,500 रुपए होने वाली है। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं HP ओमन सीरीज के वेक्टर वायरलेस माउस के बारे में। तो इसके फीचर्स भी जानकर आप हैरान रह जाएंगे, क्योंकि इसमें इन्होंने इतने सारे फीचर्स इंक्लूड किए हैं। सो HP ने क्लेम किया है कि दुनिया का ये सबसे फास्टेस्ट टाइप सी चार्जिंग पोर्ट वाला माउस है, और यदि आप इसको 5 मिनट चार्ज करते हैं तो अगले 10 घंटे तक आप इसको नॉन स्टॉप यूज कर सकते हैं। तो वाकई ये काफी फास्ट है। इसके अलावा इसको फुल चार्ज होने में 90 मिनट का टाइम लगता है, और उस 90 मिनट चार्ज करने के बाद 180 घंटे लगातार आप इस माउस को यूज कर सकते हैं। वाकई ये अमेजिंग चीज है जो HP ने इस को अनाउंस कर दिया है। तो ये बहुत जल्दी इंडिया में भी लॉन्च हो जाएगा। इसके अलावा इसकी लाइफ स्पैन की बात करें तो 50 मिलियन क्लिक्स इसकी लाइफ स्पैन है, और फीलिंग की बात करें, इसके ग्रिप की बात करें तो काफी रग्ड ग्रिप रखी गई है। इसके अलावा मैं यदि इसके प्राइस की बात करूं तो इसकी जो प्राइस है डॉलर में बात करूं मैं तो $99.99 इसकी प्राइस है, और उसको कन्वर्ट करते हैं इंडियन करेंसी में तो ये बन जाती है 7,300 रुपए। और हाल फिलहाल ये इंडिया में नहीं है, बहुत जल्द लॉन्च हो जाएगा। और चेकआउट करना चाहो तो hp.com पे जाके आप इसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे भी आप इसको चेक कर सकते हैं। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं HP ओमन स्पेसर वायरलेस TKL कीबोर्ड के बारे में, और इसके फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसके प्राइस क्या है उस चीज के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात बता देता हूं कि आप इसको वायर के साथ भी यूज कर सकते हैं और बिना वायर के भी यूज कर सकते हैं। तो ये 2 मोड का ऑप्शन इसमें है, एज यू विश किसी भी तरीके से आप यूज कर सकते हैं। सो गाइज, एक सिंगल चार्ज में आप इसको नॉन स्टॉप 70 घंटे यूज कर सकते हैं, और इसके अलावा यदि आप 5 मिनट इसको चार्ज करते हैं तो अगले 6 घंटे तक नॉन स्टॉप आप इसको काम में ले सकते हैं। तो कुल मिला के HP की ये जो सीरीज है, ये 3 चीजें हैं, ये काफी बैटरी लाइफ इन तीनों का काफी अच्छा है। अब इस कीबोर्ड के स्विचेस की बात करें तो इसके जो स्विच है वो MX चेरी ब्राउन स्विच है। दैट मींस साउंडलेस या साइलेंट है जब आप इनको प्रेस करते हैं। और इसके अलावा मैं बात करूं कि काफी कम फोर्स लगाकर आप इनको क्लिक कर सकते हैं या इनको स्ट्रोक कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें N की रोल ओवर और 100% एंटी घोस्टिंग इसके अंदर फीचर है। और मैं ये बता दूं कि ये एंटी घोस्टिंग जो फीचर है, इसमें क्या होता है, कई बार हम काम करते हैं, जैसे मान के चलो मैं वर्ड में काम कर रहा हूं और एक साथ बहुत सारी कीज मैंने प्रेस कर दिया, उस कीबोर्ड पे हाथ रख दिया। तो नॉर्मल कीबोर्ड क्या करते हैं, इतनी सारी रैंडम जो हमने कीज दबाई है उसमें से 1-2 के लेटर को ही वो शो करते हैं, बाकी को इग्नोर कर देता है। लेकिन HP ओमन सीरीज के इस कीबोर्ड में हर एक की को ये प्रायोरिटी देने वाला है, हर एक की को काउंट करेगा और जितनी भी कीज दबी है, प्रेस हुई है, उन सब को वो शो
करेगा। इसके अलावा मैग्नेटिक डिटेचेबल पाम रेस्ट का भी ऑप्शन है, तो आपके पाम को गेमिंग करते टाइम काफी आराम मिलने वाला है। और इसके अलावा मैं बता दूं कि इसमें AES स्टैंडर्ड 128 बिट की सिक्योरिटी दी गई है। दैट मीन्स यदि आप अपने कीबोर्ड पे कीज को प्रेस कर रहे हैं, स्ट्रोक्स चल रहे हैं या स्ट्रोक कर रहे हैं, तब बहुत सारे ऐसे साइबर चोर होते हैं, साइबर थीव्स होते हैं, वो क्या करते हैं उन स्ट्रोक के हिसाब से साइबर क्राइम या कुछ चुराने की कोशिश करते हैं। तो इसमें ये ऑप्शन दिया है कि 128 बिट सिक्योरिटी है। दैट मीन्स वो आपके द्वारा प्रेस किए गए स्ट्रोक को डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे। और अब मैं बात करूं इसके प्राइस की, तो ये $159.99 का है, और इसको इंडियन करेंसी में यदि मैं कन्वर्ट करता हूं तो इसकी जो प्राइस है वो हमें 11,700 रुपये पड़ने वाली है। सो गाइज, जो भी गेमिंग को पसंद करते हैं, जिनको गेमिंग पसंद है, अच्छा खासा बजट है, तो वो इन गेमिंग एसेसरीज पे अपनी नज़र डाल सकते हैं, और बहुत जल्द ये इंडिया में लॉन्च होने वाले हैं। सो गाइज, वेट करते हैं इनके लॉन्च होने का, और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो ये पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, और इस ओमेन सीरीज जो नई लॉन्च होने वाली है इसके बारे में आपके क्या विचार है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और इस चैनल पे नए हो तो थोड़ा सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। सो गाइज, मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।